सुबह की ठंडी हवा चल रही थी। रघु खेत में खड़ा आसमान को निहार रहा था, जैसे कुछ बड़ा होने वाला हो। कुछ ही पलों में आसमान काला पड़ गया। तेज बारिश और गरजते बादलों ने सब कुछ ढक लिया। तभी रघु ने देखा, पानी में एक छोटा कुत्ता बचने की कोशिश में तड़प रहा था। बिना एक पल गंवाए रघु दौड़ पड़ा उस ओर। पानी में उतरकर उसने उस मासूम को अपनी बाहों में उठा लिया। अगली सुबह धूप खिली थी, आसमान साफ था और उस कुत्ते की पूंछ खुशी से हिल रही थी।